नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल रॉयल आयुर्वेद मैजिक में। दोस्तों, खांसी एक ऐसा रोग है, एक ऐसी परेशानी है जो बड़ों से लेकर और बच्चों तक को बहुत बड़ी परेशानी में डाल देती है। चाहे दिन हो, चाहे रात हो, चाहे हम कहीं पर भी हों, खांसी हमें परेशान करती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक ऐसा फॉर्मूला लेकर आया हूं, एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूं दोस्तों, जो आपको खांसी से निजात दिलाएगा। चाहे दोस्तों आपको सूखी खांसी हो, चाहे आपको कफ वाली खांसी हो। दोस्तों, ऐसा मैं उपाय आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि आप अपनी खांसी को बिना किसी डॉक्टर की दवा के और बिना किसी सिरप या बिना किसी टैबलेट के घर पर ही बहुत जल्द समाप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें लेनी है सफ़ेद फिटकरी अपनी ज़रूरत के अनुसार। और दोस्तों, फिर उस फिटकरी को तवे पर हम भूनेंगे, यानी कि उसका फूला बनाएंगे। दोस्तों, फूला बनाने के बाद अच्छी तरह से फिटकरी को हम बारीक पीस लेंगे। जब फिटकरी गर्म हो जाएगी, उसका फूला बन जाएगा, तो दोस्तों उसको बारीक करने में आपको परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, अब इस बारीक पिसी हुई फिटकरी में अपनी बराबर मात्रा, यानी कि जितनी फिटकरी की मात्रा है उतनी ही मात्रा में आपको चीनी मिला लेनी है। दोस्तों, 2 चुटकी, जी हाँ दोस्तों, केवल 2 चुटकी दवा आपको दिन में 3 बार चाय के साथ लेनी है। और अगर आपको खांसी कम है तो आप दिन में 2 बार भी इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, 2 चुटकी दवा ले लीजिए। फिटकरी और चीनी का जो आपने मिश्रण बनाकर तैयार किया है, उसको आप सुबह शाम चाय के साथ ले सकते हैं। ठंडी चीज़ों का आपको परहेज करना है। दही, चावल, खट्टा, ठंडे पानी का आपको दोस्तों परहेज करना है। दोस्तों, फिटकरी तो वैसे कई कामों में आती है, और इस वाली पोस्ट में हमने आपको बताई है कि फिटकरी से आप अपनी सूखी खांसी और कफ वाली खांसी को कैसे जो है ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, अगली पोस्ट में फिटकरी के और ऐसे ही उपाय मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।